देता है। एक ट्रक के पीछे लिखा हुआ था, हसमत पगली प्यार हो जाएगा। अच्छा, वो अपनी मन की बातों को ना मस्ती में लेता है। एक ट्रक पर लिखा हुआ था, भगवान भरोसा तेरा, अठन्नी मालिक की डेढ़ मेरा, और उसमें से भी क्लीनर खा जाए तो क्या दोष मेरा। लेकिन दोस्तों, आप एक बात बता देना चाहता हूं, हर ड्राइवर अपनी गाड़ी से उतना ही प्यार करता है जितना अपनी बीवी से करता है। उसको सजाता है, संवारता है, और बताऊं आपको, लोगों की बुरी नजर से बचाता है। आपने अक्सर लिखा देखा होगा, बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला। और बताऊं आपको, रात में कभी अकेली नहीं छोड़ता। और सच्चाई तो ये है कि अगर थोड़ी सी भी कोई टच कर दे तो मरने मारने के लिए तैयार हो जाता है। अपनी गाड़ी को अपनी बीवी समझता है और कंडक्टर को साला। ड्राइवरों की आपस की जब बातचीत होती है ना, तो उनकी अपनी एक लैंग्वेज है, अपनी एक भाषा है, और जब उस भाषा में बात कर रहे होते हैं तो पता ही नहीं चलता है कि वो अपनी गाड़ी की बात कर रहे हैं या औरतों की बात कर रहे हैं। सच में, अब तू एक दूसरे से कह रहा होता है, यार ये 90-53 नहीं दिखी। अच्छा, वो 26-27 निकल गई क्या? बेहतर बेहतर तो पीछे एक होटल पर खड़ी हुई थी, 56-27 तो मेरे पीछे पीछे आ रही है यार। यानी उनकी अपनी एक लैंग्वेज है, अपनी एक भाषा है वो। लेकिन दोस्तों, एक बात बता देना चाहता हूं, कभी कभी तो ऐसी बात कह जाते हैं, यार ये 057 बहुत परेशान कर रही है। दोस्तों, पूरी दुनिया के अंदर ड्राइवरों से ज्यादा संगीत का कोई कद्रदान नहीं है। और बताऊं आपको एक बात, कि जो ट्रक की पोजीशन होती है, गाने भी उसी स्तर से बजते हैं, उसी हिसाब से बजते हैं। अगर ट्रक लोडेड है तो बड़े स्लो मोशन गाने बज रहे होंगे, जब दिल ही टूट गया तो जी के क्या करें। और जब ये खाली होते हैं तब देखो आप, फिर वो गाने बज रहे होते हैं, ब्लू है पानी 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 पानी, यह बज रहा होता है, रब्बा हो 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 हो। जब तक ट्रक चलता है तब तक गाने चलते हैं, गाना सिर्फ उतनी देर के लिए बंद होता है जितनी देर ये खाना खाते हैं। लेकिन एक बात बताऊं, इनके ड्राइवरों के खाने का भी बड़ा टंटा होता है, और ये उसी होटल पर खाना खाते हैं जहां खाट के बीच में बंटा होता है। और बताऊं आपको, अगर ड्राइवरों के खाने में छाछ नहीं, मठा नहीं, लस्सी नहीं, तो फिर समझ लो भाई जी, असी नहीं या तुसी नहीं। अच्छा, हमारी आदत है, गाड़ी पर हम कुछ न कुछ लिखाते हैं, फंटे पे लिखाएं या पीछे बोनेट पर, आगे बोनेट पर लिखाएं या पीछे लिखाएं, हम कुछ न कुछ लिखाते हैं। एक कार पर लिखा हुआ था, सावन को आने दो। पीछे से एक ट्रक आया, ट्रक पे लिखा हुआ था, आया सावन यूं। अच्छा, एक ट्रक पर लिखा हुआ था, माँ का आशीर्वाद। मैंने पूछा, भाई माँ का आशीर्वाद क्यों? बोले, माँ के जेवर बेच के बनवाया है ना। वो आगे जा रहा था तो एक चौड़ाई पर ट्रैफिक का बलदार ने रोक लिया, इधर आ भाई, लाइसेंस ला। लाइसेंस दिखा दिया, कागज दिखा, कागज। बोले, तेने गलत लिखा रखा है, माँ का आशीर्वाद। बोले, जी इसमें क्या गलत है? बोले, माँ के ऊपर बिंदी नहीं है। ड्राइवर बोला, जी माँ विधवा है। पिछले दिनों तो मौसम खराब हो गया, बहुत फॉग था, हाथ से हाथ दिखाई ना दे। तो एक ड्राइवर ने और कंडक्टर ने साइड में गाड़ी खड़ी कर दी कि सुबह चलेंगे। सो गए, सुबह कंडक्टर जगा, नीचे देखा उसने तो ट्रक के नीचे एक छोटा लोडेड टेम्पो आया हुआ। वो चेक गया, ड्राइवर से बोला, बधाई हो, बेटा हुआ है। अच्छा, ड्राइवर भी समझ गया, बोले, भगवान का शुक्र है कि हम मेगा हाईवे पर थे, अगर नेशनल हाईवे पर होते तो भामाशाह कार्ड बन गया होता, अब तक 2-3 हो गए होते। दोस्तों,
सीमा पर खड़ा जवान देश की सेवा करता है, और देश के अंदर ड्राइवर भी देश की सेवा करता है, और दोस्तों धूप सर्दी गर्मी में वो भी सहता है, धूप सर्दी गर्मी ये भी सहता है। लेकिन दोस्तों आपसे एक बात कहना चाहता हूं कि जब जवान को चोट भी लग जाती है ना तो उसका सम्मान होता है, लेकिन ड्राइवर को मार भी दिया जाए ना तो फिर भी ड्राइवर ही बदनाम होता है। इसलिए सही कहा है कि ना तो हमारा आरक्षण से कुछ लेना देना, ना हमारा राजनीति से कोई संबंध होता है, लेकिन ट्रक हमारे ही जलते हैं जब जब भारत बंद होता है, जब जब भारत बंद। ड्राइवरों को कुछ न कुछ लिखवाने की आदत तो होती ही है। एक ड्राइवर ने अपने ट्रक पर लिखवा दिया, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। जा रहा था चौड़ाई पर, ट्रैफिक का हवलदार ने रोक लिया, साइड में खड़ा कर लिया, 3 दिन खड़ा रहा। फिर बेचारा पेंटर पकड़ के लाया और न खाऊंगा न खाने दो की जगह लिखवाया सबका साथ सबका विकास, तब जाने। और दोस्तों आखिर में मैं हर ड्राइवर की ओर से यही कहना चाहूंगा कि हमारी जिंदगी का इस तरह हर साल कटता है, हमारी जिंदगी का इस तरह हर साल कटता है, कभी गाड़ी पलटती है कभी तिरपाल कटता है, हमारी तेल चोरी राहजनी की फिक्र है किसको, हमारी तेल चोरी राहजनी की फिक्र है किसको, हमारी छोटी गलती पर भी यहां बवाल कटता है, हमारी छोटी गलती पर।